तेरे दिल पे हक मेरा है, तू सनम बेशक मेरा है। फिर लकीरें हो या ना हो, तू मेरा है, तू मेरा है। तेरे दिल पे हक मेरा है, तू सनम बेशक मेरा है। और दोनों हो या ना हो, अब बच्चे बिल्कुल पहचान नहीं पाएंगे असली में पिज्जा ही लगेगा। पर्सन टीवी पे देख पाएंगे हम मेरी क्या करेंगे 2 मिनट के लिए हम पकाएंगे बच्चे खोल के बच्चे भी मदद कर रहे हैं कच्चा पन चला जाएगा और बन के माता भी जाएगा। आप चाहे तो बनाइए चाहे तो वेज में खाइए। तेरे प्यार में है जुनून सा छुपा, लाइक सब्सक्राइब करिएगा। बाय फ्रेंड। हर पल तुझसे है रिश्ता जुदा।